मेरे प्यारे दोस्तों, वेलकम टू माय चैनल सत्या रिमोट टॉयज। ये है महिंद्रा 475 है। इसके पीछे है न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर, न्यू हॉलैंड 3250 मॉडल। महिंद्रा 475 है। ये लोडिंग के लिए आ रहा है अभी। ये लोडिंग का काम चल रहा है अभी। हो जाएगा, और एक बार दे दो, और एक और 2 बार दे दो, फिनिंग हो जाएगा। ये न्यू हॉलैंड ट्रैक्टर अनलोडिंग करके आया है अभी। लोडिंग चालू है। लोडिंग हो गया, अब करने जा रहा है अभी। हेलो भाई, हाँ आराम से, हाँ ठीक, जाओ चलो दोस्तों, थोड़ा पास से लेते हैं। महिंद्रा 475 एसपी प्लस, वाओ जबरदस्त। यहाँ लग करके आया है अभी। आगे जाओ ना थोड़ा। इसका भी लोडिंग अभी पूरी हो रहा है। चलो तुम जाओ, लोडिंग हो गया। जाओ जल्दी जाना। न्यू हॉलैंड जा रहा है अपने रास्ते पर। अभी वो फंस गया है। हाँ धक्का दो, थोड़ा धक्का देखो। हाँ धक्का देने जा रहा है अभी। धक्का दे के और उसको निकल गया। थोड़ा धक्का देने से वो निकल गया। ओके, हो जाएगा। ये है न्यू जेसीबी बैकवे। हाँ
2024 का मॉडल है। ज़बरदस्त है ये, ताकतवर है ये। ये है महिंद्रा वेक्ट्रा। जबरदस्त दिखता है ये। वाह, तमाम लुकिंग कैपेसिटी है इसका, बहुत जबरदस्त। ये देखो, वाह क्या नज़ारा है। देश का शान महिंद्रा। ये धान के